तो माय यूट्यूब चैनल आई होप आप सब खैरियत से होंगे। हमारी होंडा 150 और इस बाइक में एक न्यू चीज़ हमें क्या देखने को मिल रही है, कैमरा। और ये देखें, ये फ्रंट साइड में इसमें कैमरा लगा हुआ है और हमारी न्यू मॉडल वाली होंडा 150 है और काफ़ी गुड बाइक है और कुछ आई थिंक काफ़ी लोगों की फेवरेट भी बाइक है होंडा 150। और दुबई में ये जो बाइक जो चलती है हमारी डिलीवरी के काम में चलती है, डिलीवरी काम में बाइक यूज़ होती है और ये हमारी डिलीवरी बॉय की बाइक है। और इस बाइक में अब जो स्पेशल है वो कैमरा लगा हुआ है। देखिए बैक साइड से भी कैमरा लगा, मैं आपको बैक साइड से भी कैमरा दिखाता हूँ। काफ़ी हाई क्वालिटी कैमरा लगा हुआ है, ये देखें बैक साइड में। और ये हमारे बैक के साइड्स की पूरा कैप्चर करेगा और फ्रंट साइड में भी काफ़ी हाई क्वालिटी का कैमरा लगा हुआ है। और हमारी ये न्यू मॉडल वाली होंडा 150 है। देखें ये इसके सेंसर लगे हुए मिरर में। और ये हमारी होंडा 150 है इंजेक्टर वाली विदाउट कार्बोरेटर। और ये जो बाइक है इंजेक्टर वाली है और 0 मीटर बाइक है और अभी इसमें न्यू कैमरे लगे हैं। तो और ये जो बाइक में जो कैमरे आई थिंक आते नहीं हैं, लेकिन हाँ इसमें अलग से इंस्टॉल करें कैमरे। तो होंडा 150 इज़ गुड बाइक गाइस।